नमस्कार भाई साहब। भाई साहब अपने से कितनी भैंस और गाय रखी है भाई साहब? हमारे 5 भैंस और 1 गाय रखी है। हाँ, और आपको कैसा लगा, आप आए हो? बहुत बढ़िया लगा हमें आके। और हम आए हैं मेरठ से, ठीक है जी, जिला मेरठ है हमारा, और वहीं कॉलोनी है, ईसापुरम कॉलोनी है। और भाई का व्यवहार A1 है, और A1 डंगर दिवाए भाई से लिए हैं जो A1 है, ठीक है जी। कोई चीज़ की शिकायत नहीं है। जिसको भी आना है भाई से कांटेक्ट करें, आके अपना जैसा आपने भाव मांगा वैसा मिला आपको? बिल्कुल वैसा मिला जैसा डंगर में कोई कमी और वगैरह? एक चीज़ और है, आपके बजट का डंगर दिवाएगा जैसा आपको चाहिए। कांटेक्ट करना भाई से। राम राम। व्यवहार